Hello, dear students, good morning. How are you? Today we are going to take a pledge. Before starting our work, now let's start pledge. I, Satvinder Kaur, committed to be vigilant and bear in mind at all time the risk to myself, my colleagues from COVID-19. I promise to take all necessary precautions that prevent the spread of this deadly virus. I promise to follow and encourage others to follow the key COVID appropriate behaviors, to always wear a mask, face cover, especially when in public places, to maintain a minimum distance of 6 feet from other, to wash my hand frequently and thoroughly with soap and water. Together we will win this fight against COVID-19. 10th grade व्याकरण पाठ बच्चे अच तो आप करेंगे ऐसे ऐसे दे विच थोड़ा फर्स्ट है सिलेबस अकॉर्डिंग एक ऐसे आप कर रहे हैं सेकंड ऐसे थोड़ा है पंजाब दी लोग की आओ आप इस चंगी तरह पढ़ते हैं तो इस बारे देखते हैं कि पंजाब के जोड़े लोग गीत ने कदों कितने क्यों गाए जाते हैं इन्होंने की महत्ता है भूमिका पंजाब मेलिया त्योहारा ते लोक गीतां दी धरती है इत्थे दा हर निवासी गीतां विच जन्म लैंदा है जीवन माणदा है अंत गीतां विच ही मर जांदा है इस प्रकार लोक गीत दा संबंध पंजाब दे सभ्याचारक जीवन नाल है ए लोक गीतां दी रचना किसी विशेष कवि ने नहीं कीती ए तां सधारण लोकां दे दिली भाव गीतां दे रूप विच फुट के निकलदे हन ए लोक गीतां विच इन्हां दे रचनहारियां दी सादगी सरलता अलवेला पर छुपिया होया है ठीक है कहते किसी महान कवि ने नहीं लिखे है जेडे के लोग गीत है ने, ए आम लोगों वालों लिखे गए ने ए लोग गीत मनुखी हिरदे विच उठण वाली सत्थरां तांगां उबालां ते होक्या हावियां दा आप मुहावा प्रगट करदे हन ए लोग गीत हर बोली विच गाए जांदे हन पंजाबी विच वी अणगिणत लोग गीत प्रचलित हन ए गीत इस दृष्टि तों बथेरे भाव पूर्ण हन क्यों जो पंजाब दे लोकां दा जीवन चौंदा जीवन है ਘੋਲਾ ਤੇ ਸੰਗਰਾਮਾਂ ਦਾ ਜੀਵਨ ਹੈ ਪਿਆਰ ਅਤੇ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਾ ਜੀਵਨ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜਾ ਲੋਕ ਗੀਤ ਆ ਮਨੁੱਖੀ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਉੱਠਣ ਵਾਲੀਆਂ ਸੱਥਰਾਂ ਤਾਂਗਾਂ ਤੇ ਉਬਾਲਾਂ ਹੋਕਿਆਂ ਦਾ ਮੁਹਾਰਾ ਹੁੰਦਾ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਇਹ ਭਾਵ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰਦਾ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਲੋਕ ਗੀਤਾਂ ਦੇ ਰੂਪ ਲੋਕ ਗੀਤਾਂ ਦੇ ਕਈ ਰੂਪ ਹਨ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸੰਬੰਧ ਵੱਖ ਵੱਖ ਖੁਸ਼ੀ ਅਤੇ ਗਮੀ ਦੇ ਮੌਕਿਆਂ ਤੇ ਰਸਮਾਂ ਰੀਤਾਂ ਨਾਲ ਹੈ ਟੱਪੇ ਬੋਲੀਆਂ ਮਾਈਆਂ ਢੋਲਾ ਝੂਮਰ ਆਦਿ ਮੁੱਖ ਹਨ ਜੀਵਨ ਦਾ ਹਰ ਰਸਮ ਹਰ ਰੀਤ ਗੀਤਾਂ ਤੇ ਕੋਮਲ ਧੁੱਲ ਦੁਆਰੇ ਮਨਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਨੈਕਸਟ ਕੀ ਹੈ ਬਚਪਨ ਦੇ ਲੋਕ ਗੀਤ ਬਚਪਨ ਦੇ ਲੋਕ ਗੀਤ ਕਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਬੱਚਾ ਅਜੇ ਗੋਦੀ ਵਿੱਚ ਹੀ ਖੇਡਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਮਾਂ ਉਸਦੀ ਮਾਂ ਭੂਆ ਮਾਸੀਆਂ ਉਸ ਨੂੰ ਮਿੱਠੇ ਸੁਰ ਵਿੱਚ ਲੋਰੀਆਂ ਦਿੰਦੀਆਂ ਹਨ ਨਾਨਕੇ ਘਰ ਉਸਦੀ ਮਾਸੀ ਸਹਿਜੇ ਸਹਿਜੇ ਉਸਨੂੰ ਥਾਪੜਦੀ ਹੈ ਤੇ ਗਾਉਂਦੀ ਹੈ ਸੌ ਜਾ ਕਾਕਾ ਤੂੰ ਤੇਰੇ ਬੋਦੇ ਬੜ ਗਏ ਜੋ ਕੱਢਣ ਵਾਲੀਆਂ ਮਾਸੀਆਂ ਕਢਾਉਣ ਵਾਲਾ ਤੂੰ ਦਾਦਕੇ ਘਰ ਭੂਆ ਲੋਰੀ ਕਿਹੜੀ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਅੱਗੇ ਬੱਚਿਓ ਦੇਖੋ ਕਾਕੜੀਆਂ ਬਲਾਕੜੀਆਂ ਟਾਲਦੀਆਂ ਤੇਰੇ ਬੱਚੇ ਨਾਨਾ ਤੇਰਾ ਢੋਲ ਵਜਾਵੇ ਨਾਨੀ ਤੇਰੀ ਨੱਚੇ ਏਦਾਂ ਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬਚਪਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ ਲੋਕ ਗੀਤ ਗਾਏ ਜਾਂਦੇ ਹਨ ਠੀਕ ਹੈ ਤੇ ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਕਿ ਕੁੜੀਆਂ ਕਿੱਕਲੀ ਪਾਉਂਦੀਆਂ ਆਪਣੇ ਵੀਰ ਨੂੰ ਇਉਂ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰਦੀਆਂ ਹਨ ਕਿੱਕਲੀ ਕਲੀਰ ਦੀ ਪੱਗ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਦੀ ਦੁਪੱਟਾ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਦਾ ਫਿੱਟੇ ਮੂੰਹ ਜਮਾਈ ਦਾ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਲੋਕ ਗੀਤ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਖਾਸ ਮੌਕਿਆਂ ਤੇ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਵੱਲੋਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਗਾਏ ਜਾਂਦੇ ਹਨ ਵਿਆਹ ਸਮੇਂ ਗੀਤ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਗਾਏ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਵਿਆਹ ਦੇ ਸਮੇਂ ਤਾਂ ਗੀਤਾਂ ਦਾ ਜਿਵੇਂ ਹੜ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਵਿਆਹ ਤੋਂ ਕੁਝ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਘਰ ਵਿੱਚ ਗਾਉਣ ਬਿਠਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕੁੜੀ ਵਾਲੇ ਘਰ ਸੁਹਾਗ ਗਾਏ ਜਾਂਦੇ ਹਨ ਮੁੰਡੇ ਵਾਲੇ ਘਰ ਘੋੜੀਆਂ ਸੁਹਾਗ ਗੀਤ ਗਾਏ ਜਾਂਦੇ ਹਨ ਜਿਵੇਂ ਬਾਬਰ ਨੂੰ ਮੈਂ ਆਖ ਰਹੀ ਮੇਰਾ ਅਸੂ ਦਾ ਕਾਜ ਰਚਾਈ ਤੇਰਾ ਅੰਨ ਨਾ ਤੜਕੇ ਕੋਠੜੀ ਤੇਰਾ ਦਹੀਂ ਨਾ ਬਾਲਿਆ ਜਾਏ ਸਿੱਠੜੀਆਂ ਤੇ ਗੀਤ ਕੁੜੀ ਵਾਲੇ ਘਰ ਛਾਂਚੀਆਂ ਨੂੰ ਲਾੜੇ ਨੂੰ ਤੇ ਲਾੜੇ ਦੇ ਪਿਓ ਨੂੰ ਸਿੱਠਣੀਆਂ ਦੇ ਕੇ ਤੰਗ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜਦ ਡੋਲੀ ਤੁਰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਵਿਦਾਈ ਤੇ ਗੀਤ ਸੁਣਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਬਦੋਬਦੀ ਰਵਾ ਦਿੰਦੇ ਹਨ ਵਿਆਹੀ ਜਾਣ ਵਾਲੀ ਕੁੜੀ ਦੇ ਉਹ ਭਾਵ ਪ੍ਰਗਟ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਹਨ ਡੋਲੀ ਦੇ ਵੇਲੇ ਕਿੱਦਾਂ ਦੇ ਗੀਤ ਗਾਏ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਫਿਰ ਮੇਰੀ ਡੋਲੀ ਤੇ ਪਾ ਦਿਓ ਲੋਈ ਮੈਂ ਅੱਜ ਪਰਦੇਸਣੋਂ ਹੋਈ ਮੇਰੀ ਡੋਲੀ ਤੇ ਪਾ ਦਿਓ ਖੇਸ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਬੇਗਾਨੇ ਦੇਸ਼ ਠੀਕ ਹੈ ਭਾਵ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਸਿੱਖਣੀਆਂ ਨੇ ਵਿਆਹ ਦੇ ਸਮੇਂ ਗੀਤ ਕਿਵੇਂ ਦੇ ਗਾਏ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਦੱਸੀਆਂ ਨੇ ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਭੈਣ ਤੇ ਭਰਾ ਦੇ ਪਿਆਰ ਦੇ ਲੋਕ ਗੀਤ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ
लोक गीतां विच भैण भरा दे प्यार नूं खास थां बहुत प्राप्त हुंदी है। छोटी उम्र तो भैण गीतां विच अपने वीर दियां सुखां मंगदी है, सलौता करदी है। जदों व्याही जांदी है तां सभना साकां अंगां विचों केवल वीर नूं ही उस उत्ते आस हुंदी है। मेरे दुख दर्द विच की आ बहुत ही अग्गे अग्गे खड़ेगा। ठीक है, उड्डी उड्डी वे कावां जाई मेरे बाबल दे देश, इक तां दसी मेरी मां राणी, एक ना दसी मेरी मां राणी नू रोगी गुड्डियां फोर के, एक ना दसी मेरे राजे बाबल नू रोगा कचहरी छड़ के। गिद्धे दा लोक गीत केड़े केड़े हुंदे ने? पंजाब दा लोक नाचा गिद्धा पंजाबियां, जिहड़ा पंजाब दा लोक नाच गिद्धा हुंदा पंजाबी सभ्याचार दी शान हुंदा है। गिद्धे विच पंजाब दीआं मुटियारां नचदीआं टपदीआं ते दोहरीआं होके बोलीआं पाउंदीआं ने। कट्ठियां होके आईया गिद्धे विच इको जिहियां मुटियारां, चानण दे विच इदां चमकण जो सोने दीआं तारां, दूरियां होके नच्चण कुड़ियां जो हरना दीआं डारां, जोर जवानी दा लुट के मौज बहारां। ठीक है, गिद्धे दे विच एवें दीआं बोलियां पाई जांदियां ने कुड़ियां वल्लियों। मुटियारां दे हुसन दे लोक गीत किवें दे हुंदे ने हुण ओह देखो। कहिंदे लोक गीतां विच मुटियारां दे जोवन हुसन अते सुंदरता दा वर्णन कीता गया है, जिवें हुसन कुवारियां दा जो दिन चढ़दे दी लाली। ठीक है, जदों भी कितने गिंदा भगड़ा पैंदा जो कुड़ियां दी सिफत सलाह हुंदी है तो उत्थे एवें दे लोक गीत जिहड़े हैगे ने मुंडियां वल्लियों जां आम औरतां वल्लियों गाए जांदे ने। पंजाबियों की आर्थिक हालत का संबंधित गीत केड़े हुंदे ने? लोक गीतां विच पंजाबी लोगों की आर्थिक हालत का जिक्र हुंदा है। जट जट्टी नूं लैण ना जावे डरदा कबीलदारियो। सारांश, पूरे इस लेख का की निचोड़ निकलता है, की कहण तों भाव है? पंजाबी लोग, ठीक है, जिहड़े हैगे ने पंजाबी लोक गीत पंजाबी साहित दा अमीर विरसा हन, इन्हां नूं संभाल के रखना चाहीदा है। इन्हां नूं संभालण नाल साहित दीआं अमर रचनावां दी की हुंदी है? साव हुंदी है। भाव सानूं कि जिहड़े लोक गीत ने साडे विरसे विच सानूं मिले ने। बच्चे इक तुसीं होर ऐसे करना है, नैक्सट समय दी कदर। ठीक है, तुसीं पहला भी यह पढ़िया बट एक बार आपां इस नूं दुबारा तो फिर रिपीट करना है। समय की कदर जा समय की पाबंदी, भूमिका सियाणियां दा कथन है, बीतिया समा हथ नहीं आउंदा, इसलिए समा बहुत कीमती है। मनुख नूं समय की कदर करनी चाहीदी है। महापुरशां ने भी समय के पाबंद होण दी सिक्ख्या दित्ती है। अंग्रेजी का प्रसिद्ध लेखक शेक्सपीयर आखदा है कि जो समय नूं नष्ट करदा है समा उस नूं की कर दिंदा है? नष्ट कर दिंदा है। भाई वीर सिंह जी ने समय नूं संभालण वाले कहा है, रही वास्ते घत समय ने इक ना मन्नी, फड़फड़ रही तरीक समय खिसकाई कन्नी। नैक्सट की है बच्चे, जिदा कि लाइना होर भी दसिया ने, तुसी जिहड़ी तुहानू ईजी लगदियां ने तुसी लिख सकते हो। समा नष्ट करन दी भैड़ी हालत, कई लोग अपने समय नूं व्यर्थ ही गवा दिंदे ने। कहिंदे साडे विच समय नूं फजूल गवाउण दी बहुत भैड़ी अर्थ है। किसे काम नूं समा ज्यादा भी लग जांदा है, कोई परवाह नहीं करदे। की है कहिंदे किसे काम नूं समा ज्यादा भी लग जावे तां असीं कोई परवाह नहीं करदे। साडा खाण पीण, सौण जागण, पढ़न दा कोई समा निश्चित नहीं है। जदों जी करदा असीं खाण बैठ जांदे हां, जदों जी कर असीं पढ़न बैठ जांदे हां, जदों असीं किसे दे मित्र दोस्त नूं मिलदे हां तां घंटियां घंटियां तक उस नाल गल्लां करदे हां। जे खेडण लगे तां घंटे घंटे कहिंदे खेडदे ही रहिंदे हां, ताश खेडदे हां तां ताश खेडदे ही रहिंदे हां। ਵਿਆਹ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਦੇ ਮੌਕੇ ਤੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਬਹੁਤ ਸਮਾਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਖਰਾਬ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਕਈ ਵਾਰ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਕੀਮਤੀ ਵਕਤ ਨਹੀਂ ਗਵਾਉਂਦੇ ਬਲਕਿ ਦੂਜਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਮੁਸੀਬਤ ਵੀ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। ਠੀਕ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਸਮਾਂ ਵਿਅਰਥ ਕਰਕੇ ਤੇ ਦੂਸਰਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਵੱਡੇ ਆਦਮੀਆਂ ਨੂੰ ਸਮੇਂ ਦੀ ਕਦਰ, ਜਿਹੜੇ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਵਿਦਵਾਨ ਹੋ ਗਏ ਜਾਂ ਲੈਕਚਰਾਰ ਹੋ ਗਏ ਜਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਕੋਈ ਵੱਡਾ ਅਫਸਰ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਹੁੰਦੀ, ਆਪਣੇ ਸਮੇਂ ਨੂੰ ਟਾਈਮ ਟੇਬਲ ਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਬਣਾਇਆ ਹੁੰਦਾ ਕਿਹੜੇ ਟਾਈਮ 'ਚ ਕੀ ਕਰਨਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਕਰਨਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕਦਰ ਹੁੰਦੀ ਆ ਟਾਈਮ ਦੀ। ਜਿੰਨੇ ਵੱਡੇ ਆਦਮੀ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਉਨੇ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮੇਂ ਦੀ ਕਦਰ ਵੱਧ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਉਹ ਵੱਡੇ ਵੀ ਤਾਂ ਅਜਿਹੇ ਗੁਣਾਂ ਦੇ ਸਹਾਰੇ ਹੀ ਬਣਦੇ ਨੇ। ਨੈਪੋਲੀਅਨ ਨੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਆਪਣੇ ਜਰਨੈਲਾਂ ਨੂੰ ਖਾਣੇ 'ਤੇ ਸੱਦਿਆ। ਜਦੋਂ ਸਮਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਨੈਪੋਲੀਅਨ ਨੇ ਖਾਣਾ ਖਾਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ। ਉਹ ਖਾਣਾ ਖਾ ਕੇ ਉੱਠਣ ਹੀ ਲੱਗਾ ਸੀ ਕਿ ਜਰਨੈਲ ਆ ਗਏ। ਨੈਪੋਲੀਅਨ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਖਾਣੇ ਦਾ ਸਮਾਂ ਬੀਤ ਚੁੱਕਾ ਹੈ, ਆਏ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਕੰਮ 'ਤੇ ਚੱਲੀਏ। ਤਾਂ ਜੋ ਉੱਧਰੋਂ ਵੀ ਹਰਸ ਨਾ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਉਹਨਾਂ ਜਰਨੈਲਾਂ ਨੂੰ ਭੁੱਖੇ ਹੀ ਨੈਪੋਲੀਅਨ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਕੰਮ 'ਤੇ ਲਾ ਦਿੱਤਾ ਸੀ। ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਦੇਖੋ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਨੈਪੋਲੀਅਨ ਸੀਗਾ ਉਹ ਕਿੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਮੇਂ ਦਾ ਪਾਬੰਦ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਟਾਈਮ ਖਾਣਾ ਖਾਣਾ, ਜਿਹੜੇ ਟਾਈਮ ਕੰਮ ਕਰਨਾ, ਕੰਮ ਹੀ ਕਰਨਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੈਪੋਲੀਅਨ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਹਰ ਇੱਕ ਘੜੀ ਜੋ ਅਸੀਂ ਹੱਥੋਂ ਗਵਾ ਬਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਸਾਡੀ ਬਦਕਿਸਮਤੀ ਦੇ ਖਜ਼ਾਨੇ ਵਿੱਚ ਜਮ੍ਹਾਂ ਹੁੰਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ,
एक होर एग्जाम्पल इन्होंने अगे दी है। देखो बच्चे इसे तरह असं एक बार एक महान अगाओ बोधू देश के राष्ट्रपति अपने देश के महान डैम का मुआयना कर गए, पर किसी भी मजदूर के काम बंद करके कोलों लंघ रहे राष्ट्रपति सलाम बंदगी ना की। इस दे किसी उपर देश के दे राष्ट्रपति ने पूछा, कहिंदे इस दे किसी उपरे देश के दे राष्ट्रपति ने पूछा यह की गल है। पहले राष्ट्रपति ने फरमाया कि यह डैम के काम करने वाले हर मजदूर नू मैं अगाओ अखवा छड्या होया है कि मेरे स्वागत लिए काम छड़ के खड़े ना होण, क्यों इंज करन राष्ट्र का समा नष्ट हुंदा है, देश के दे काम विच भारी रुकावट आएगी। देखो एक राष्ट्रपति ने भी कहा सीगा कि तुसी मैनू सलाम ना करो, अपना टाइम वेस्ट ना करो, तुसी अपना काम करो, समय नू बर्बाद करन दीआं हानियां। कहिंदे स्कूल दे बच्चों की गल लै लो, बच्चा समय सिर काम नहीं करता, अध्यापक तो प्यार लैण की थां झिड़कां खांदा चपेड़ा खांदा, ठीक है, हौली हौली की है टीचर के मनों तो लै जांदा। अगे जेकर जिवें देखो जेकर कहिंदे बसां रेलां दे समय सिर ना चलण तां की वापरेगा, सरकारी दफ्तर बैंकां कारखाने टैलीफोन स्टेशन अते रेडियो स्टेशन के कर्मचारी अपनी ड्यूटी देने लिए समय सिर ना अपन तां की होवेगा, टाइम अकॉर्डिंग काम ना हो। स्कूल की एग्जाम्पल ला लो, जो स्कूल 9 की बजाय 11 बजे लगे तो की होएगा, जेकर विद्यार्थी अध्यापक समय सिर स्कूल ना पुजन तो उन्हों का स्कूल का की बनेगा। समय के पाबंद ना होने करके सारे पास की है, कहें हफड़ा दफड़ी मच जाएगी, सानू इंज समा नष्ट करके असं अपने आप को धोखा देंदे हाँ, औकड़ा दुखा भारी खानी भागीदार बनते रहते हैं। कहें सानू समय में की है बचा के रखना चाहिए, समय की कदर ना करने असं कई कामों में पछड़ जाते हैं, भाव पिछे रह जाते हैं, अंत पछताते हैं। इस तरह ही आप दे मोहन जिक्र होया, कहिंदे अब पछताए क्या क्या होत जब चिड़िया चुग गई खेत। सार की है उपरोक्त चर्चा तो बाद असं इस सिट्टे ते पहुंचते हाँ कि समय की कदर करनी हरेक लई बहुत जरूरी हुंदी है। वर्तमान पदार्थवादी युग में समय के पाबंद होने नाल होर भी ज़्यादा लोड़ है, जे असी अज समय की कदर नहीं करांगे तां बहुत पिछे रह जावे। सो समय की संभाल करना वर्तमान मनुख नूं ही एक उद्देश बना लेना चाहिए। कहिंदे जे असीं समय की कदर करांगे तां समा भी साडी कदर करेगा। बच्चे ये थोड़े दो ऐसे सीगे, तुसीं इन्हां नूं अपनी फिर नोटबुक ते करना ही करना तां जो तुहाडे चंगी तरह लर्न भी होएगा ते तुसीं रीडन भी करोगे। थैंक्स, हैव अ नाइस डे।